क्या सुबह उठते ही गला साफ करने के लिए बार बार खांसना पड़ता है? क्या गले में ऐसा लगता है जैसे बलगम चिपका हुआ है, जिसे बार बार खंखारने के बाद भी राहत नहीं मिलती? या फिर मौसम बदलते ही सीने में भारीपन, गले में खराश और लगातार खांसी शुरू हो जाती है? अगर इन परेशानियों में से कोई भी समस्या आपको बार बार होती है तो आज की जानकारी आपके लिए खास हो सकती है, क्योंकि आज हम बात करेंगे रसोई में आसानी से मिलने वाली सिर्फ 2 चीजों, लहसुन और शहद से जुड़े एक पारंपरिक घरेलू उपाय की। लेकिन वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि आगे हम ये भी बताएंगे कि किन लोगों को इस नुस्खे से सावधानी बरतनी चाहिए। इसके लिए आपको चाहिए सिर्फ 2 लहसुन की कलियां और 1 चम्मच शहद। सबसे पहले 1 गिलास पानी में 2 लहसुन की कलियां डालकर अच्छी तरह उबाल ले। जब लहसुन पूरी तरह नरम हो जाए तो उसे बाहर निकाले और चम्मच की मदद से अच्छी तरह मसल ले। अब इसमें लगभग 1 चम्मच शहद मिलाएं। मिश्रण को हल्का ठंडा होने दे और फिर इसका सेवन करें। पारंपरिक घरेलू उपयोग में इसे दिन में 1 बार 5 से 7 दिनों तक लिया जाता है। आयुर्वेद में लहसुन को कफनाशक और कंठ माना गया है। कफनाशक यानी यह कफ या बलगम को कम करने में सहायक माना जाता है, जबकि कंठ का अर्थ है गले के लिए हितकारी। इसलिए जिन लोगों को लंबे समय से खांसी रहती है, गला बार बार बैठ जाता है, बलगम की समस्या रहती है या सांस लेने में परेशानी महसूस होती है, उनके लिए यह नुस्खा लाभदायक माना जाता है। अगर छाती में कफ जमा हो तो घर पर लहसुन का तेल भी बनाया जा सकता है। सरसों या तिल के तेल में कुचला हुआ लहसुन पकाकर छान लें और इस तेल से छाती पर हल्की मालिश करें। यह पारंपरिक रूप से छाती की जकड़न कम करने और आराम पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अगर खांसी के साथ खून आ रहा है, सांस लेने में ज्यादा परेशानी हो रही है, सीने में तेज दर्द है, तेज बुखार है या हालत तेजी से बिगड़ रही है, तो घरेलू नुस्खा आजमाने के बजाय तुरंत चिकित्सकीय सलाह लेना ज्यादा जरूरी है। और अगर लहसुन या शहद खाने से आपको एलर्जी, पेट में परेशानी या जलन होती है तो इसका सेवन न करें। ऐसी ही आसान और उपयोगी हेल्थ जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।